दोस्तों आप सभी का स्वागत है। और अगर आप प्लान करें एक माइक्रोफोन परचेज करने का अपने YouTube चैनल या फिर नॉर्मल रिकॉर्डिंग के लिए, तो गाइस ये वीडियो देखते रहिए। इस वीडियो में आपसे डिटेल में बात करने वाला हूँ सैमसंग गो माइक्रोफोन के बारे में। गाइस ये माइक्रोफोन मैं लिटरली 1 साल से यूज कर रहा हूँ। तो गाइस इस वीडियो में आपसे डिटेल में बात करने वाला हूँ सैमसंग गो माइक्रोफोन के बॉक्स में आपको क्या क्या मिलेगा, इसकी एडवांटेजेस, इसकी डिसएडवांटेजेस, प्लस गाइस मैं आपको इसकी रिकॉर्डिंग क्वालिटी आपको टेस्ट करा के दिखाऊंगा इसकी एक्चुअल रिकॉर्डिंग क्वालिटी कैसी है। तो गाइस अगर आप सही में प्लान करें सैमसंग गो माइक्रोफोन परचेज करने का, तो गाइस ये वीडियो देखते रहिए। मेरा नाम है काश और आप देख रहे हैं अनबॉक्स गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये बॉक्स आपको मिलेगा। फ्रंट में आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर मिल रही है गो माइक्रोफोन की पिक्चर। तो गाइस बैक में देख लेते हैं, यहाँ पर आपको मिल रहे हैं काफ़ी सारे फीचर यहाँ पर मेंशन है गो माइक्रोफोन के। नीचे गाइस आपको यहाँ पर मिल रही है बारकोड इन्फॉर्मेशन और ऊपर आप देख सकते हैं ये कंपैटिबल है आपके मोबाइल और कंप्यूटर से। तो गैस यहाँ पर भी कुछ बारकोड इन्फॉर्मेशन है आप देख सकते हैं। तो गैस ये रहा माइक्रोफोन, इसे डायरेक्टली अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स के अंदर आपको मिलती है यूएसबी और गैस यूएसबी की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर आपको कुछ और एक्सेसरीज मिलती हैं जो आप अपने गो माइक्रोफोन के साथ आप यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपको यहाँ पर मिलती है मैनुअल और गैस यहाँ पर आपको बेसिकली कुछ कार्ड्स मिलते हैं जो कि सैमसंग के ऑफिशियल कार्ड्स हैं। तो आपको गैस यहाँ पर देख सकते हैं एक और कार्ड यहाँ पर साउंड डेक की तरफ से। और गैस मैनुअल की अगर मैं बात करूँ तो गैस बिल्कुल सिंपल मैनुअल है। आप यहाँ पर बेसिक फीचर्स आप देख पाएंगे गो माइक्रोफोन में आपको क्या क्या फीचर्स मिल रहे हैं। गाइस लास्ट में आपको मिलता है गो माइक्रोफोन और गाइस यहाँ पर आपको मिलता है कैरी बैग जिसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो गाइस इसे डायरेक्टली अनबॉक्स करते हैं और ये रहा आपका गो माइक्रोफोन। तो दोस्तों जो डिज़ाइन है माइक्रोफोन का वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं। पहला आपको पावर का ऑप्शन मिल रहा है, दूसरा आपको मिल रहा है 3.5 mm जैक का जो बॉडी है काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। प्लास्टिक यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी यूज़ करी गई है। गैस आप इसे आसानी से कहीं पर भी कैरी कर सकते हैं। आप इसे लिटरली गैस अपनी पॉकेट में भी कैरी कर सकते हैं। गाइस फ्रंट में मिल रही है आपको एलईडी जो आपको ये नोटिफाई करेगी ये माइक्रोफोन एक्टिव है या फिर नहीं। दोस्तों अब मैं आपसे बात करूंगा गो माइक्रोफोन को आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने डेस्कटॉप से, मोबाइल से, टैबलेट से या फिर डीएसएलआर से। तो गैस बहुत ही सिंपल है। अगर आप इसे अपने डेस्कटॉप से यूज़ करना चाह रहे हैं तो गैस आप इसकी यूएसबी जो कि इसके साथ ही आती है आप इसे डायरेक्टली अपने डेस्कटॉप से कनेक्ट करें और फिर आप इसे यूज़ कर पाएंगे। अगर आप इसे अपने मोबाइल या फिर टैबलेट से आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो गैस आपको वहाँ पर चाहिए होगी ओटीजी और ओटीजी के थ्रू आप नॉर्मली इसकी यूएसबी को आप यूज़ करके अपने मोबाइल या फिर टैबलेट से आप यूज़ कर सकते हैं। जहाँ तक कि गैस डीएसएलआर की बात है तो गैस डीएसएलआर में आपको 3.5 mm जैक को आप यूज़ करना पड़ेगा। सबसे पहले गैस आपको गो माइक्रोफोन को आपको देनी पड़ेगी पावर और गैस आप पावर दे सकते हैं अपने डेस्कटॉप या फिर किसी भी पावर बैंक से। उसके बाद गैस 3.5 mm जैक की मदद से आपको अपने डीएसएलआर और गो माइक्रोफोन को कनेक्ट करना है। उसके बाद गाइस आप गो माइक्रोफोन को अपने डीएसएलआर में भी यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों बात करते हैं रिकॉर्डिंग क्वालिटी की गो माइक्रोफोन की एक्चुअल में कैसी है। तो गाइस फिलहाल अभी मैं डीएसएलआर का माइक्रोफोन यूज कर रहा हूं। तो गाइस अब मैं स्विच करने वाला हूं गो माइक्रोफोन में सिर्फ 3 सेकंड में। 1 2 3। तो दोस्तों अभी मैंने फिलहाल स्विच कर लिया है गो माइक्रोफोन में और गैस आपको यहाँ पर अंदाजा हो गया होगा इसकी रिकॉर्डिंग क्वालिटी का। तो गैस इसकी रिकॉर्डिंग क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी है, काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। तो गैस अब बात करते हैं एडवांटेजेस की गो माइक्रोफोन की। तो गैस यहाँ पर काफ़ी सारी एडवांटेजेस हैं। सबसे पहली गैस ये काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है तो गैस आप इसे आसानी से कहीं पर भी कैरी कर सकते हैं। अगर आप यूट्यूबर हैं या फिर आप म्यूजिशियन हैं और या फिर आप नॉर्मल रिकॉर्डिंग करना पसंद करते हैं तो गैस ये बेस्ट माइक्रोफोन होने वाला है आप सभी के लिए 5,000 रुपए के अंदर अंदर। हाँ गाइस दूसरी एडवांटेज यही है इसका प्राइस। गाइस इसका प्राइस रीजनेबल है, 5,000 रुपीज़ के अंदर अंदर आपको ये मिल जाएगा। ये फिलहाल अभी अवेलेबल है अमेजोन से आप इसे ले सकते हैं, आप इसे फ्लिपकार्ट या फिर ईबे से भी आप इसे ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं बात करता हूँ तीसरी बड़ी एडवांटेज की। तो गैस ये बेसिकली कोई नॉर्मल माइक्रोफोन नहीं है। तो गैस आपको यहाँ पर मिलते हैं 3 डिफरेंट रिकॉर्डिंग ऑप्शन। तो गैस अगर आप बहुत बड़े हॉल में हैं तो गैस उसके अकॉर्डिंग आप इस माइक्रोफोन को आप सेट कर सकते हैं। अगर आप किसी के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं तो गैस उसके अकॉर्डिंग आप इसे सेट कर सकते हैं। यहाँ तक कि गैस अगर आप नॉर्मल अपना वीडियो इंट्रो आप रिकॉर्ड करते हैं तो गैस आप इस माइक को उसके अकॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं। जहाँ तक कि डिसएडवांटेज की बात है तो गैस मेरे अकॉर्डिंग अभी तक इसकी कोई भी डिसएडवांटेज मैं अभी तक कोई फेस नहीं कर रहा हूँ। तो गैस मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है गो माइक्रोफोन के बारे में तो गैस मेक श्योर आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो गैस मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक
और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं आप इसी तरह की वीडियो से अप टू डेट रहें तो गाइस मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो मैं आपसे कल मिलता हूँ। बाय बाय।